जीरो लेवल तो उठा हूँ, पब्लिक ने साथ दिया, बहुत बढ़िया, हाथ जोड़ कर धन्यवाद करूँ भाई। बहुत परमात्मा ने सुधरे दिन दिए जी बाबा खाटू से, हमने बहुत मेहर करी, बहुत गणन तक के खाए हैं, सीखा भी बहुत कुछ, खोया भी भाई, फिर आगे बढ़े। बाकी भाई मेरी उम्र थी लगभग 10 साल की जब मेरी माँ मर गई थी। अच्छा। मेरे पति इतना बड़ा दुखा का पहाड़ टूट के पड़ गया भाई, बहुत घना काटे, बहुत घना रोया भाई, रास्ता ही नहीं दिखा। अजय भाई मेरी गिल्ला होया करता माड़े टाइम तक, अजय का 10 रुपया जुगाड़ फिर भी ठीक था। जी जी। कदे न कदे मान ले घने दुख देखे इस लाइन में। हर मतलब हर आदमी ने किसी ने साथ दिया तो किसी ने दुखी भी बहुत घना करे हूँ। जी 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 जी। किसी दिन असली दुखी होगा ना भाई, मतलब एक बात कर लूंगा, मानस ने देखेंगे भाई ये भी काम होगा, एक बम पाटेगा किसी दिन, इस फील्ड के बारे में बताऊंगा, जिंदगी बताऊंगा क्या हो भाई। मान लो किसी ने माननी हो, चाहे मानी हो ना मानी हो, मन तो देख लिया सब कुछ, मान लो भाई, पर भाई कुछ नहीं इस दुनिया में, किसी कितना कर लियो, कुछ कर लियो, यार भाई कोई साथ नहीं देता। बहुत कम आदमी है जो अपना साथ देंगे, अपना फायदा देखें।